दोस्तों, आज आमने सामने हैं दो धाकड़ मशीनें। एक तरफ देसी दमदार थार और दूसरी तरफ फ्यूचर से आई टेस्ला मॉन्स्टर साइबर ट्रक। आज हम इन दोनों के बीच स्टंट मुकाबला करने वाले हैं, लेकिन इसे देखने से पहले थार लवर वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। पहले आती है थार की बारी। अब आती है टेस्ला मॉन्स्टर साइबर ट्रक की बारी। तो बताओ कौन विनर है? कमेंट